और इसीलिए हमारे हड्डियों में से चटकने और पट पट जैसी आवाज आती है। तो देखो हमारे हड्डियों में जॉइंट्स होते हैं और इन हड्डियों के बीच में गाढ़ा सा चिपचिपा एक लिक्विड जैसा होता है जिसे साइनोवियल फ्लूइड कहते हैं, जो हमारे हाथों के जॉइंट में ग्रीस जैसा काम करता है ताकि हमारी हड्डियां स्मूथ रहे और हड्डियों को आपस में टकराने से रोके। पर होता क्या है, जब भी हम कोई एक्सरसाइज या हड्डियों को खींचते हैं तो हड्डियों के बीच में जो लिक्विड है वो भी खींचेगा और इसकी वजह से एयर बबल्स बन जाते हैं। पर एयर बबल जब फूटते हैं तो ये पटपट जैसी आवाज आती है हड्डियों में। पर कुछ लोग सोचते हैं कि हड्डियों को चटकाने से अर्थराइटिस हो सकता है, हड्डियां कमजोर हो सकती है। पर ना मुन्ना ना, ऐसा वैसा कुछ नहीं है, बिंदास चटकाओ तुम हड्डियां।